अस्सलाम वालेकुम। की हाल है सारे दोस्त भरा ठीक ठाक ने। उम्मीद करना सारे दोस्त भरा ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी तुहानू एक चीज़ वहाने है वेखो दोस्तों, मोर साढ़े को बहुत ज़्यादा तादाद ने। वेखो ए चिट्टा मोर बैठा जे, ए ब्लैक शोल्डर जे, ठीक है। वेखो ठीक है दोस्तों एक ओ बैठा है, ठीक है दोस्तों। इत्थे ना डेरा बनाया होया अपना, ठीक है। दरख्त जिदे ते बहंदे ने, वाइट बैठा जे, वो ब्लैक शोल्डर जे, ठीक है। तो परिंदे भी माशाल्लाह ते बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है। हले टाइम नहीं आ वेखो, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करना दोस्तों भरावां नूं वीडियो अच्छी लगेगी। अपनी दुआवां च याद रखा जे। अल्लाह हाफिज़।